हेलो फ्रेंड्स, आज जाना था मुझे। मैं पैकिंग सब कर लिया, कंप्लीट कर लिया है मतलब। और अब निकलने का टाइम हो गया है, तो अब बस हेलो फ्रेंड्स, आज जाना है मुझे मतलब वहाँ निकलना है मतलब ट्रेन पकड़ने दार्जिलिंग के लिए। तो फ़िलहाल अभी तो पैकिंग कंप्लीट कर लिया, मतलब तो कंप्लीट हो गया। ट्रेन का टाइम है 12:30 बजे के आसपास है, मतलब गया जंक्शन से। और फिलहाल अभी तो वेट कर रहा हूँ, मतलब 11 बज गया। अब 11 बज गया, मतलब सुबह में नहा धो लिया था, लेकिन मेरा मन नहीं हो रहा था मैं रिकॉर्डिंग करने का, लेकिन सोचा कर ही लेता हूँ। वैसे अभी 1 घंटा टाइम है मेरे पास फ़िलहाल। अभी 1 घंटा में अभी है, ये बहुत टाइम है मतलब। और फिलहाल बस एक्चुअली क्या है कि पहला टाइम बहुत मतलब कभी ऐसे ट्रिप पर गया नहीं हूँ पहले कभी। ये फर्स्ट टाइम, इसलिए थोड़ा डर लग रहा है मतलब अंदर से। क्या पता कैसे, मतलब वहाँ क्या रूम मैनेजमेंट सब मुझे यही करना है, कोई मतलब कोई और नहीं। मतलब वैसे ऐसा नहीं कि मैंने कभी किया नहीं है, लेकिन ये है कि मतलब बिना घूमने के हिसाब से मैंने कभी नहीं किया, इसी में डर लग रहा है। क्या पता क्या है, वैसे डरने वाली बात नहीं है, फिर भी डर लग रहा थोड़ा बहुत। ऐसे बात ठीक नहीं लग रहा। तो ठीक है फ्रेंड्स, वैसे पैकिंग दिखा देता हूँ, वैसे कोई मतलब नहीं दिखाने का। फिर पैकिंग कंप्लीट, इसका चैन बंद करना, यही है। इसमें पूरा कपड़ा रख लिए। इसमें क्या है, इसमें खाने पीने का कुछ सामान रख लिया है। और इसमें मैं तो ऐसे रिकॉर्डिंग करता रहूँगा, थोड़ा कम डर लग गया इसमें। देखो जैसे फिलहाल जा रहा हूँ, गेट बंद कर लेता हूँ सब कंप्लीट। 11 बजे आ जाएगा गाड़ी, ऑटो वाले आ जाएंगे भैया, जिनसे से जाना है। सर आ गए क्या, उनके साथ फिलहाल ठीक है। तो वहाँ पे जाएंगे, दार्जिलिंग रिकॉर्डिंग करेंगे और फिर आप लोगों को पोस्ट करते रहेंगे। वैसे रो नहीं रहा मैं, पसीना है ये। एसी बंद कर दिया था मैंने, सब ठीक है। यही है। तो गाइस भैया आ गए नीचे, ऑटो वाले भैया आ गए, मेरे को जाना होगा। और चलो ठीक, कैमरा से ही बात करता रहूँगा। लोग मुझे पागल समझे तो समझे, मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता मतलब। वैसे मैं सिर्फ जा रहा हूँ, तो गाइस गाड़ी वाले भैया आ गए, उनको भी जाना है कहीं बाहर, तो मुझे उतार के चले जाएंगे। वैसे मैं 1 घंटा पहले ही जा रहा, लेकिन अब क्या कर सकता हूँ, मेरे को जाना तो पड़ेगा, मतलब कोई और दूसरा ऑप्शन नहीं है मुझे, फिर अकेले जाना पड़ेगा। और ये भैया पहचान के हैं, तो छोड़ देंगे मुझे आराम से। ठीक है, मैं जा रहा है यार। हेलो फ्रेंड्स, आ गई ट्रेन, जा रहे हैं अब। 1 मिनट है, ठीक है फ्रेंड, जा रहे हैं हम, निकलूँगा फिर ऑन कर लेते हैं। हाँ फ्लैट है, जा रहे हैं अभी फ़िलहाल। तो अभी निकले हैं यहाँ से, क्या बोलते, निकले नहीं अभी तो यहीं पर गया मैं। ठीक है, 2 सीट पे बैठ गया, सीट नंबर 16। ये आदत बनेगा, फिलहाल नहीं बन रहा, फर्स्ट टाइम है ना, जब जाते जाते आगे बन जाएगा। अरे बात ना बोलो, बात से चलो।